औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आज मैं आपको एक प्रोग्राम बनाना सिखाऊंगा जिसमें ये एक स्लॉट हम बनाएंगे और इस स्लॉट को हम फिर रोटेट करवा देंगे 120 डिग्री पर 120 दो जगह पर और इस्तेमाल करेंगे G68 का। ये रोटेशन कोऑर्डिनेट है G68 और G68 में एक अहम चीज़ है कि यहाँ हमने ज़ीरो कर लिया तो G68 में ये जो G68 है X0 Y0 और इसमें जो R होता है R, ये रोटेशन एंगल है। रोटेशन एंगल, ये रोटेशन एंगल है। तो अब क्या है कि जब हम यहाँ पर x और y को ज़ीरो कर देंगे और यहाँ से इसके सेंटर में आ जाएंगे तो G16 जब लगाएंगे तो ये जो रोटेशन है 120 डिग्री इसको रीड R करेगा। अब इसमें क्या है कि ये 11 मिलीमीटर और ये साइज़ इसका 20 मिलीमीटर है और इस सेंटर से इसका जो एंड है उसको 60 दिया है, उसको 60 दिया गया है। आप यहाँ से ये सेंटर भी ले सकते हैं, लेकिन जो ड्राइंग मौजूद थी वहाँ पर ये साइज़ दिया हुआ था, तो इसी हिसाब से हम प्रोग्राम को बनाएंगे। तो इस एक का प्रोग्राम बनाएंगे और उसको फिर चला देंगे। कई बार ऐसा होता है कि कहते हैं कि भाई ये तो बिल्कुल सामने स्लॉट है, ये बन जाएगी, रोटेट कर देंगे। अगर ये सामने ना हो तो ऊपर हो तो इस तरीके से चलानी हो तो फिर क्या करेंगे, तो आप प्रोग्राम को बना लें इसी तरीके से सामने रख कर ही, लेकिन उसे आप रोटेट कर दें तो वो आपका हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि प्रोग्राम को हमने किस तरीके से बनाना है। मेन प्रोग्राम बनाएंगे और फिर सब प्रोग्राम बनाएंगे। मेन प्रोग्राम N1, हाँ, इसमें हम कटर का जो इस्तेमाल करेंगे वो 6 का कटर इस्तेमाल करेंगे, 6 का कटर। और आप इनके एंड पर ये रेडियस भी है, ये रेडियस है और ये रेडियस कितना है 3 का। 3 का रेडियस है तो 6 का कटर हम इस्तेमाल कर लेंगे। यहाँ ये रेडियस 3 का खुद ब खुद ही बन जाएगा। ये रेडियस भी है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, इसे पूरा देखिएगा ताकि आपको सही समझ आ जाए। ये इंतहाई आसान करके आपको इंशाल्लाह मैं समझाऊंगा। ये रेडियस भी लगे हैं जो 3 का है। 6 का हमने यहाँ पर कटर लगा दिया, कटर डाया 6 का लगाएंगे और यहाँ आप होल इनके सेंटर में कर लें। होल सेंटर करने के लिए G16 से मैंने प्रोग्राम एक होल का बनाया हुआ है, वो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दे दूँगा, वहाँ आप जाएं और चेक करें। तो वहाँ से प्रोग्राम देखकर ये तीनों जगह आप ड्रिलिंग कर लें, ड्रिल इसके सेंटर में कर लें और सेंटर के ही हिसाब से हम प्रोग्राम जनरेट करेंगे। यहाँ 6 का कटर लगा दिया N1, यहाँ पर हम 2 लगा लेते हैं 06। पोजीशनिंग ब्लॉक जो अहम चीज़ C0 G
90 G54 एक्स और वाई। एक्स और वाई, ये जो पोजीशनिंग ब्लॉक है ये बहुत अहम होता है। यहाँ से आपने अपने प्रोग्राम को स्टार्ट करना होता है, उसकी कटिंग स्टार्ट करनी होती है। सबसे पहले इस पर आपने गौर करना है, यहाँ पर एक्स कितना है, यहाँ चेक करें। पोजीशनिंग ब्लॉक को समझने के लिए यहाँ से यहाँ तक हमने 16 रखा है, तो हमने अपनी कटिंग कहाँ स्टार्ट करनी है, इसके सेंटर से। सेंटर पे हमने ड्रिल कर लिए हैं, ये तीनों जगह ड्रिल कर लिया। जहाँ जहाँ हमने इस स्लॉट को शिफ्ट कराना है, 3 जगह कराना है, 4 जगह कराना है, जितनी भी आपने जगह स्लॉट को शिफ्ट कराना है वहाँ आप ड्रिल कर लें। तो ड्रिल कर लिए, तो यहाँ से यहाँ 60 है, तो हमने कहाँ जाना है, यहाँ पर। तो 11 का हाफ कितना होता है, 5.5। ये हो गया 11 का हाफ। तो इससे हम वापस लेकर आएंगे यहाँ, तो 5.5 निकालेंगे तो कितना रह जाएगा, 60 से 5.5 को माइनस कर दें 11 के हाफ को, तो रह जाएगा 54.5 रह जाएगा। ये एक्स में यहाँ पर हमारा टूल आ गया। तो वाई जो है वो हमने यहाँ 0 रखते हैं, या वाई 0 होगा तो यहाँ पर हमारा कटर आ जाएगा। यहाँ से हमने अपनी कटिंग स्टार्ट करनी है, जो प्रोग्राम बनाएंगे उसके मुताबिक। इसके बाद G43 H02 D1 Z100 ये रख लें आप। S1200 M03 ये अपने मटेरियल के मुताबिक आप रख सकते हैं। D1 लगा दिया, जो आपने टूल लगाना है। यहाँ टूल की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम G91 में कंपलसेशन के बगैर बना रहे हैं। अगर कंपलसेशन इस्तेमाल करनी हो तो फिर तो ये लगाते हैं हम, ज़रूरत होती है इसकी। अगर कंपलसेशन के बगैर बना रहे हैं तो ज़रूरत नहीं होती। अब आ गया G0 Z2, रैपिड में इसके ऊपर 2 मिलीमीटर ऊपर खड़ा हो गया, और यहीं पर हम M08 लगाएंगे और कूलेंट को ऑन कर लेंगे। रैपिड में हम 2 पर आते हैं और वहाँ से फीड के साथ Z0 पर जाते हैं। ये इसलिए जाते हैं कि कोई एक्सीडेंट ना हो, एक्सीडेंट से बचने के लिए, कि वो आराम से जाए जो फीड आप देंगे। कहीं गलती हो जाए तो एकदम पीस में टकराए मशीन और आपका टूल डैमेज ना हो। G01 Z0 जो फीड देंगे F200 दे लें। 200 की फीड से ये जाप की बेस को टच कर देगा टूल। वहाँ से कटिंग करनी है आपने, जो सब प्रोग्राम में आप देंगे कटिंग डेप्थ। यहाँ जब आ गया 0 पर, तो यहाँ आपने कॉल कर लेना है सब प्रोग्राम को। सब प्रोग्राम को कॉल करने के लिए M98 कोड इस्तेमाल होता है, P0001 P001L। ये प्रोग्राम कितनी बार चले, P001 क्या है, 001 है। आपने जो सब प्रोग्राम को नंबर देना है वो ये होगा, वो P के साथ लिखा जाता है। और L आपने कितनी बार प्रोग्राम चलाना है, तो 1 मिली का कट करना है तो 6 या 10 मिली या 5 मिली जितना भी जाना है हम यहाँ लिख लेते हैं 5। तो हमने 5 मिली डेप्थ में ये पॉकेट या स्लॉट तैयार करनी है, तो इसलिए हमने 5 लिख दिया। अच्छा, अब यहाँ पर
वो जो हमने कॉल करना है यहाँ, सबसे पहले हम वो सब प्रोग्राम बना लेते हैं। अब ये तो आ गया कि यहाँ कैसे बनाएंगे। अब वो कॉल कर लिया, कॉल करने के बाद वो सब प्रोग्राम की तरफ जाएगा, तो हम सब प्रोग्राम यहाँ बना लेते हैं ताकि आपको पता चल जाए कि सब प्रोग्राम कौन सा है। सब प्रोग्राम को हम यहाँ ज़रा नीचे बना लेते हैं। ये समझें ज़रा सब प्रोग्राम को। वही नंबर जो नंबर हमने यहाँ दिया है जिसको कॉल करना है, उसी नंबर से हम सब प्रोग्राम बनाएंगे। वो नंबर दे दिया, उसके बाद सबसे पहले हम यहाँ कट लगाएंगे। G01 के साथ जो डेप्थ में हमने कट लगाना है, G91 के साथ हमने कैंसिल कर दिया G90 को, वो जो ऊपर G90 हमने दिया। Z-1 F200 फीड अपने मुताबिक आप रख सकते हैं। ये कट आएगा, कट लगने के बाद ये 1 मिली का डेप्थ में कट लेगा। कट लगने के बाद आपने दोबारा G90 लगाकर G91 को कैंसिल कर देना है। तो अब हमने X में जाना है। X डेप्थ ले ली, यहाँ पर हमने डेप्थ ऑफ कट ले लिया 1 मिलीमीटर का, और 1 मिलीमीटर का कट लेकर अब हमने ये प्रोग्राम जनरेट करना है ऐसे। ठीक हो गया। अब इस पॉकेट को समझें आप। ये पॉकेट ऐसे 20 मिलीमीटर की है और 6 का कटर इस्तेमाल कर रहे हैं, और 6 से अगर हम 6 को 20 से निकालेंगे तो पीछे 14 बचता है, उसको 2 पर तकसीम करें तो 7, यहाँ से यहाँ 7 मिली, और इस किनारे से कटर के यहाँ तक 7 मिली हो जाता है वाई। और यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ कितना लेकर क्या जाना है कि अब हमने ये जो कटर है वाई यहाँ सेंटर में लेकर आना है। तो आप समझ लें कि 11 है, तो इसका हाफ किया था और 60 से हमने निकाल दिया था। यहाँ था, यहाँ कितना था 54.5, यहाँ 54.5 था। जैसे 60 से हमने 5.5 को माइनस किया था तो क्या था 54.5 आ गया था, यहाँ 54.5 है। अब यहाँ से हमने यहाँ जाना है कि ये किनारा हमारा यहाँ टकरा जाए। तो यहाँ तो आप 60 है, तो 60 पर आपका कटर है, तो 60 से यहाँ पर अगर आपका सेंटर होगा तो यहाँ पीछे करेंगे बैक पर, तो 3 मिलीमीटर उसका रेडियस है। 6 का कटर है, तो 60 से 3 को निकाल दें तो इसका किनारा ये टच हो जाएगा कटर का। यहाँ पर 60 से 3 मिलीमीटर को निकाल दें, यहाँ से यहाँ 60 है और 6 मिलीमीटर का कटर है, और हमने कटर को शिफ्ट पीछे करना है। यहाँ पर ये जो आगे कटर का यहाँ पर बनेगा ना, यहाँ पर थोड़ा सा उस 3 मिलीमीटर को पीछे शिफ्ट किया, तो 60 से हमने 3 मिलीमीटर निकाल दिया तो 57 हो गया। X 57 हो गया। तो 54.5 से आगे गया 57 तक। 57 तक क्यों गया? क्योंकि 60 है ऑलरेडी यहाँ तक, तो हमने 60 तक ही कटिंग करनी है, इससे आगे कटिंग नहीं करनी। तो इसलिए 54.5 से हमने 57 आगे कटर को चला दिया।
और ये यहाँ टच हो गया 60 से 3 मिलीमीटर कम। यहाँ से ये ऊपर जाएगा, यहाँ से ऊपर कितना जाएगा 20 से आपने ये जो 20 है इससे 6 को निकाल दें तो ये बन गया। इसको आप तकसीम कर दें 2 पर, ठीक हो गया 7। तो ये जो यहाँ से यहाँ 7 बच गया, तो y प्लस में जाएगा, यहाँ इधर आएगा, फिर ऊपर से प्लस में जाएगा। प्लस में जाएगा तो कितना होगा y 7। आपका कटर इस किनारे पर पहुंच गया यहाँ पर, यहाँ से फिर यहाँ शिफ्ट करना है, आपने यहाँ शिफ्ट करना है, तो फिर कितना आपको शिफ्ट करना पड़ेगा ये आप देखेंगे कि आपका कटर 6 का है, 57 पर खड़ा है, 57 पर खड़ा है और है कितने का 6 का। तो 6 को आप निकाल देंगे 11 से तो कितना बचेगा 5 मिली। आप 57 से 5 को निकालें, 57 से 5 को निकाल दें, क्योंकि 11 से 6 को निकालेंगे तो 5 बचेगा। तो ऑलरेडी ही ये यहाँ खड़ा है, यहाँ पर आपका कटर खड़ा है, ये जो 6 का है। तो यहाँ से आप जब निकालेंगे, क्योंकि यहाँ तक जाने के लिए तो 54 यहाँ टच करने के लिए इसका ये किनारा यहाँ टच करना है हमने कटर का, ये यहाँ और नीचे फिर आएगा, तो वो 52 हो जाएगा, x 52 हो जाएगा। हमने 5 को निकाला है। यहाँ पर हमारा कटर था तो 57 पर, यहाँ से यहाँ 57 पर गया था, फिर ऊपर गया y7, फिर यहाँ पीछे आया, इसको टकराया। तो इसको टकराने के लिए, क्योंकि कटर समझ लें यहाँ से हम यहाँ शिफ्ट कर रहे हैं इस दीवार पर, तो कितना हमने माइनस करना है 5। 57 से 5 माइनस करेंगे तो फिर हमारा किनारा यहाँ टच हो जाएगा। -5 52, ये है 52, यहाँ 52 आपने लगा दिया। अब फिर दोबारा आ गया y, ये नीचे की तरफ यहाँ आएगा y -7। अब ये 0 से नीचे की तरफ आ रहा है तो वो माइनस में 7 आ जाएगा। यहाँ से फिर वहाँ जाएगा तो x फिर प्लस की तरफ जा रहा है 57, क्योंकि यहाँ जब टकराता है तो इसका कितना डिस्टेंस बनता है 57। अब 57 से यहाँ कटर आ गया है और यहाँ से हम चाहते हैं कि 0 पे आ जाएं। हम 0 से थोड़ा सा ऊपर ले जाते हैं ताकि यहाँ कोई हल्का फुल्का मटेरियल रह जाए तो वो भी कट जाए। तो 57 से हम y को 0 नहीं, 0 से थोड़ा सा 2 मिलीमीटर या 3 मिलीमीटर ऊपर ले लें, 3 मिलीमीटर ऊपर यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ से दोबारा इधर ले आए जहाँ से दोबारा उसने काट लेना है, तो वहाँ से दोबारा हमने अब लेने के लिए क्या किया, G0 G40 x 54.5 y 0 है और M99। यहाँ पर हमारा प्रोग्राम ख़त्म हो गया। ये चीज़ समझो, ये हमारा प्रोग्राम ख़त्म हो गया। अच्छा, यहाँ पर देखें y3 हमने थोड़ा सा ऊपर लिया था और उसके बाद हमने क्या किया कि G0 G40 x 54 y 0,
वहाँ पर ही आ गया इस जगह दोबारा, यहाँ यही जो हमने कटिंग के लिए पोजीशनिंग ब्लॉक में लिखा था, यहाँ से दोबारा ये काट लेगा। ऐसे ही काट लेते लेते प्रोग्राम को कंप्लीट कर देगा। तो ये सब प्रोग्राम मेरे ख्याल में आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से हमने बनाया है। अब हम क्या करेंगे, इसी प्रोग्राम को ये जब लिख दिया तो यहाँ पर एक बार प्रोग्राम चल गया, ये चल गया। यहाँ से हमने इस प्रोग्राम को यहाँ शिफ्ट करना है, यहाँ से शिफ्ट यहाँ करना है। तो यहाँ 120 डिग्री है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से उठा देंगे, G0 लगाया, Z2 2 मिलीमीटर उसको उठा दिया। उठाने के बाद हमने लिखना है, हमने कहाँ जाना है, तो वो G68 के साथ, G68 के साथ लिखेंगे। X0 Y0 ही रहेगा और यहाँ पर R120, ये मैंने आपको बताया था कि R120 रहेगा, क्योंकि G68 में जो R होता है वो रोटेशन एंगल को ज़ाहिर करता है। ये जो रोटेशन एंगल है और ये वाला कितना है, इसको ज़ाहिर करता है। ये हमने 120 लिख दिया। फिर G0 1 के साथ Z0 पर आ गए। फिर दोबारा कॉल कर लिया, M98 P0001 L5। ये हमारी पॉकेट वो वाली तैयार होगी। अब ये लास्ट पॉकेट, इसके लिए हम क्या करेंगे, दोबारा यहाँ से उठा देंगे इसे, G0। ड्रिलिंग के प्रोग्राम में होता है कि वो खुद ही उठ जाता है और आगे शिफ्ट हो जाता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, हमें उठाना पड़ेगा क्योंकि ये ड्रिलिंग का प्रोग्राम नहीं है। G0 Z2 रैपिड के साथ उठेगा, G2 पे चला जाएगा। और कहाँ शिफ्ट करवाना है वो हम G68 के साथ लिखेंगे। हमने इसे कहाँ शिफ्ट करवाना है, X0 Y0। G68 में X और Y0 ही रहता है क्योंकि हमने G90 लगाया हुआ है सब प्रोग्राम में। G90 में हमने सब प्रोग्राम बनाया हुआ है। R240 240 आ गया, ये 240 120 120 240 डिग्री बन जाती है। तो हमने 240 पे शिफ्ट कर दिया। अब G0 1 Z0 पर आ गए और यहाँ पर हमने कॉल कर लिया, M98 P0001 L5। ये पॉकेट भी तैयार कर दिया। जब ये पॉकेट तैयार कर दी है तो यहाँ हमने डायरेक्टली कैंसिल भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप 2 मिलीमीटर ऊपर उठा लें ऐसे और फिर कैंसिल करें प्रोग्राम को तो ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन आप डायरेक्टली भी कैंसिल कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। जैसे ये G0 Z2 उठा लिया, ये कंप्लीट होने के बाद 2 मिलीमीटर यहाँ हमने सबको कैंसिल कर दिया। G0 69 G69 से G68 को हमने कैंसिल किया। Z1 100 M09 ठीक हो गया। M01 और M30, ये हमारा प्रोग्राम यहाँ पर कंप्लीट हो गया। यहाँ पर अगर किसी चीज़ की आपको समझ नहीं आई तो मुझे आप मैसेज करके पूछ सकते हैं। और ये जो ड्रिलिंग का प्रोग्राम है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा कि G16 के साथ आपने किस तरीके से ड्रिलिंग करनी है इंशाअल्लाह ताला। और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, इससे हमें ज़रा हौसला मिल जाता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।